Birds are not doing tawaf around Kaaba. They are just flying. A video is viral now, which says birds are doing tawaf around Kaaba during the time of corona outbreak when worshippers are not allowed to do tawaf. First watch the video. नाजरीन, दुनिया भर में फैलने वाली वबा कोरोना वायरस के तहत हालिया सऊदी अरब हुकूमत की तरफ से जो इक़दाम लिया गया कि हरम शरीफ में लोगों को खाना काबा के तवाफ़ से मना किया गया। ऐसे में क्या रूह परवर मंज़र देखने में आया वो मैं आपकी पेशी खिदमत किए देता हूँ, लेकिन उससे पहले उन अफराद की ज़ुबानी सुन लीजिए जो वहाँ पर तवाफ़ करने की गर्ज से गए थे। उन लोगों की ज़ुबानी सुन लीजिए कि वहाँ सूरत हाल क्या थी। उसके बाद वो मंज़र आपके साथ मैं शेयर करता हूँ। यार सबको बता दो, वो कह रहा है 10 दिन 15 दिन कोई पता नहीं, अभी तक नहीं हो सकता, ना उम्र हो सकता है न तवाफ हो सकता है, सब कुछ बंद है। और ये जो एहराम पहना हुआ है ये शेख बताएगा। एहराम जो पहना हुआ है हाज़ा कलम शेख किस तरतीब आई हुआ शेख हुआ कलम अनमार। ये कह रहा है मुझे एहराम का नहीं पता। ये जो इधर के खतीब हैं या शेख नीचे बैठते हैं उनसे पूछ लें, आज भी नहीं होगा, नमाज के बाद भी नहीं होगा, जुम्मे के बाद भी नहीं होगा। ठीक है, बिल्कुल उम्रा तवाफ सारा कुछ बंद है। सिर्फ नमाज के लिए आ सकते हो, नमाज पढ़ के अपने अपने फुंदक होटल में चले जाओ। नाजरीन, इंसानों ने तो खाना काबा का तवाफ़ बंद कर दिया, लेकिन परिंदों ने अपनी ड्यूटी जारी रखी और संभाल ली, क्योंकि चरिंद परिंद कायनात पूरी रब कायनात की तारीफ़ में हर वक्त मशगूल रहती है। चाहे इंसान नाक भी करे इबादत, अल्लाह ताला को इंसान की इबादत की ज़रूरत नहीं, यह इंसान को ख़ुद अपने लिए ज़रूरत है उस खालिक हकीकी से अपना प्यार जतलाने के लिए, अपनी अकीदत जतलाने के लिए और अपने गुनाहों का बोझ कम करने के लिए। खालिक कायनात को बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं हमारे सजदों की, हमारे तवाफ़ों की। चरिंद परिंद क्या कम है, फ़रिश्ते क्या कम हैं अल्लाह ताला की इबादत करने के लिए। दिन रात वो इबादत में मशगूल रहते हैं। वो कह रहे हैं हाँ जी, वो कह रहे हैं जाके अपने अपने होटल में एहराम उतार दो, ठीक है, सिर्फ नमाज के लिए आओ, फिर जुम्मे के लिए आओ, उसके बाद असर जो भी है नहीं पता, 5 दिन बंद है, 10 दिन बंद है, 15 दिन बंद है, या 1 महीने के लिए बंद है, जो भी होगा ऐलान हो जाएगा। हरम शरीफ में परिंदे खाना काबा का तवाफ़ कर रहे हैं और किस डिसिप्लिन से, अगर आप गौर से ये वीडियो बार बार देखें तो डिसिप्लिन से टोलियां टोलियां तवाफ़ करती हैं, फिर वो रुक जाती हैं, फिर एक और टोली आती है और वो तवाफ़ शुरू कर देती है, और ये सिलसिला न थमने वाला है। इसका मतलब यही है कि खाना काबा का तवाफ़ यहाँ पर रुकता नहीं है। और ये बहुत सारे उन लोगों के लिए भी जवाब है कि जैसे हमने सुना कि जहाँ हम यहाँ पर इंसान खाना काबा में तवाफ़ कर रहे होते हैं तो ऊपर आसमानों पर फरिश्ते इसी मकाम पर तवाफ़ कर रहे होते हैं। आप देख लीजिए कि परिंदे तवाफ़ कर रहे हैं खाना काबा का। Some say that tawaf will not end until the end of the world. If men do not do tawaf, birds or any other species would continue the tawaf. Actually, there is no evidence for this in the hadith by the approved hadith reporters. In this viral video you can see that birds are flying sometimes left side of the Kaaba and sometimes right side of the Kaaba. But actual form of the tawaf is keeping the Kaaba in the left side while doing tawaf. To know the truth, please ask Islamic scholars. And do not share that video to promote Islam. It actually a negative impact on Islam. Birds and other creatures are doing tasbih to Allah, even the stars and trees are doing sajada, but we don't know how it is. Allah knows everything. May Allah guide us the true path, Ameen.